अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमारे पास Huawei का होनर मोबाइल आया है और इसका मसला ये है कि यहाँ पर हमें होनर Huawei यानी कि देखने को मिल रहा है। मोबाइल ऑन हो जाता है लेकिन यहाँ पर होनर वाले लोगों पर ही खड़ा रहता है, यहाँ से आगे नहीं जाता। इसको कैसे हल करना है, रिप्लेस कैसे करना है, क्या मसला है, बोर्ड में क्या इशू है, A to Z आपको समझाएंगे। वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना है। चलते हैं, वीडियो को करते हैं स्टार्ट और आपको दिखाते हैं कि आपने इस मसले को कैसे हल करना है।